हेलो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए एक इम्पोर्टेंट लेकिन अनऑफिशियल अपडेट लेकर आया हूं जो जूनियर असिस्टेंट के कैंडिडेट्स के लिए है। दोस्तों जिन कैंडिडेट्स ने जम्मू एंड कश्मीर जूनियर असिस्टेंट के लिए फॉर्म भरा था, सोर्सेज के मुताबिक उनका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 20 अप्रैल से शुरू होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, एक अपडेट है जिसमें ये कहा गया है कि जूनियर असिस्टेंट के जो कैंडिडेट्स हैं उनका टाइपिंग टेस्ट 20 अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है। और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि इन कैंडिडेट्स का यानी जो इसमें फिर क्वालिफाई करेंगे यानी टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाई करेंगे, उनका जो रिटन टेस्ट है वो तकरीबन 20 से लेकर 25 जून के दरमियान लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको याद रखना होगा कि जो आपकी टाइपिंग स्पीड है वो 35 मिनट्स पर मिनट की होनी चाहिए और जिसमें जो एक्यूरेसी है वो 90% से अबव रहनी चाहिए। जब आप ये जो एग्ज़ाम है, टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम जो है पास करेंगे तभी आपका रिटन टेस्ट लिया जाएगा। और अगर आप ये टाइपिंग टेस्ट जो है वो आप क्वालिफाई नहीं करते तो आप जो हैं डिसक्वालीफाई होते हैं रिटन एग्ज़ाम से भी। तो अभी भी टाइम है। अगर आप टाइपिंग प्रैक्टिस करते हैं, अपनी स्पीड को इम्प्रूव करते हैं तो आप जो हैं अभी भी ये जो टेस्ट है इसमें क्वालिफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी एक इम्पोर्टेंट अपडेट जम्मू एंड कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड के जूनियर असिस्टेंट के कैंडिडेट्स के लिए। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप डेली अपडेट्स और वीडियोस पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। और हाँ दोस्तों, जब ये नोटिफिकेशन ऑफिशियली आएगी यानी जब ये ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड की जाएगी तो मैं उस टाइम भी आपको इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड करूँगा। तो दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एवरीवन।